आप सब कैसे हो? आई होप कि अच्छे होगे। आज मैं खांसी जुकाम की होम रेमेडी लेकर आई हूँ जो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। खांसी जुकाम को बहुत जल्दी ठीक करती है। इसे मैं अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा देती हूँ जब भी होता है उन्हें जुकाम खांसी। तो बड़ों के लिए भी है वैसे, ये ऐसा नहीं है कि बच्चों के लिए ही यूज होती है। तो देखिए इसके लिए क्या क्या चाहिए। हम लौंग, मैंने 10-12 लौंग लिए और 10-12 ही काली मिर्च ली है और अदरक कद्दूकस कर लिया है। मैंने पहले अदरक लिया है जो मैंने अभी कद्दूकस किया है इससे। तो पहले हम इनको काली मिर्च और लौंग को भून लेंगे। इन्हें अच्छे से भून लेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इनको अच्छे से भून लेना है। देखो ये भुनने लगा है। हमें बहुत अच्छे से देख लेना है, भून लेना है इसे। आप देख सकते हो थोड़े वाइट वाइट हो गए हैं क्योंकि ये भुन गए हैं। अब हम इसे गैस को ऑफ कर देंगे और इसे जिसमें हम अदरक कूटते हैं उसमें डाल लेंगे। इसमें पीस लेंगे हम अच्छे से, इसे पीस जाएंगे बहुत आसानी से। इसका पाउडर बना लेंगे। ये पाउडर तो आप बना के स्टोर भी कर सकते हैं। देखिए पाउडर बन गया है। अब हम अदरक के रस निकालेंगे, इसका जूस निकालेंगे अदरक का। तो मैं छल्ली में निकाल के दिखाती हूँ आपको जूस। देखिए देखिए निकल चुका है। ये 1 से 1.5 चम्मच रस है। अब इसी में हम इस काली मिर्च और लौंग के पाउडर को ऐड कर देंगे। अब इसमें एक चीज़ और ऐड की जाएगी, वो है शहद। ये भी 1 से 1.5 चम्मच इसमें ऐड करेंगे। देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह का बन जाएगा ये। अब इसे 5 से 2 साल तक के बच्चे को आधी आधी चम्मच दिन में 2 बार देना है और 5 से 10 साल के को 1-1 चम्मच, मतलब बड़े बुजुर्ग सबको 1-1 चम्मच 2 टाइम देना है। और इसके बाद कुछ भी नहीं देना अगर बच्चे नहीं लेते, क्योंकि मेरे बच्चे बाद में पानी मांगते हैं तो मैं गुनगुना पानी, मतलब थोड़ा गर्म पानी देना है बस, वो भी 1 घूंट, ज़्यादा नहीं देना है। और इसे रात को सोते टाइम ज़रूर देना है। इसके बाद एक और चीज़ है, ये है गाय का घी जो मैंने ड्रॉप बना रखी है। इसका अगर आप बड़ों के बच्चे तो इस नाक में डलवाते नहीं हैं, अगर बड़ों को जुकाम होता है तो वो ज़रूर अपनी नाक में 2 बूंद रात को डाल के सोएं और सुबह तक तुम्हारा जुकाम ठीक हो जाएगा। ये मैंने ड्रॉप बना रखी है, आप देख सकते हो, क्योंकि मेरे घर में ये यूज होता है इसीलिए ड्रॉप बना रखी है। ये जम जाता है, इसीलिए हम इसे गर्म पानी में पिघला के और फिर इसे अपनी यूज करें।